गाड़ी धीरे धीरे आगे की ओर जा रही थी कि तभी एकदम से गाड़ी में सफ़ेद धुआं दिखाई देता है और अचानक ही धुआं मेरे गले में जाने की वजह से हमारी खांस खांस कर हालत ख़राब हो जाती है। मैं उन लोगों को पूछने चाहता था कि ये हो क्या रहा है, लेकिन अब हम ये पूछने की हालत में नहीं थे कि तभी एकदम से धुआं शांत हो जाता है और ड्राइवर अपनी मुंडी घुमाकर पीछे की ओर देखता है कि तभी उसका भयानक रूप देखकर मेरी रूह कांपने लगती है। मैं और मेरा भाई ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते हैं। उसका चेहरा एकदम भयानक दिख रहा था, बहुत घाव के निशान दिख रहे थे, आंखें भी लाल हो रखी थी और जो लोग उसके साथ बैठे थे उनके चेहरे भी अब वैसे ही भयानक हो रहे थे। अब हमारे डर के मारे जान निकल जा रही थी और मेरा सर चकरा रहा था, मेरे पाँव भी कँपा रहे थे। ऐसा लग रहा था कि मैं कोई भूतिया गाड़ी में बैठ गया हूँ।